बेटा सुनना। तब मैनेजर वेटर से आंटी का ऑर्डर लेने को कहती है। तो वेटर कहता, मैम आप क्या लोगी? तो आंटी कहती, बेटा ये इंग्लिश में हमारे समझ नहीं आ रहा, आप इस होटल का जो सबसे अच्छा हो वो ले आओ। तब मैनेजर वेटर को बुलाकर कहती है, तुम इनका ऑर्डर ले रहे हो, वो गांव के गवार फटीचर लोग हैं, वो यहाँ कैसे बैठ सकते हैं? अगर किसी ने देख लिया तो हमारे होटल की क्या इज्जत रह जाएगी? तुम एक काम करो, उन्हें ये पैसे देकर बाहर निकाल दो। तब वेटर कहता है, मैम आप लोग बाहर जाइए। तो आंटी कहती है, क्यों बेटा क्या हुआ? तभी ये घमंडी मैनेजर आकर इन बूढ़े अंकल आंटी को धक्के मारकर होटल से बाहर निकाल देती है। अब लड़की के साथ जो हुआ देकर जाना उससे पहले। माँ के लिए तो हर कोई लाइक कर देता है, लेकिन हमारे पापा जो हमारे लिए दिन रात मेहनत करते हैं, तो उस पापा के लिए वीडियो लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में आई लव डैड जरूर लिखना। तभी होटल का मालिक मैनेजर को थप्पड़ मारकर कहता है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई इन्हें बाहर निकालने की? ये मेरे मम्मी पापा हैं। तब घमंडी लड़की कहती, सॉरी सर मुझे नहीं पता था, लेकिन मालिक इसे माफ नहीं करता और नौकरी